الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا ومرشدنا محمد الرسول رب العالمين، وعلى آله الطيبين والطاهرين وأصحابه الكاملين العارفين الصديقين الغر الميامين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. حضرات گرامی، تزکیہ سیریز کی اس مجلس میں آپ سبھی کا استقبال ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے روزوں کو، عبادتوں کو اور تمام کار خیر کو قبول فرمائے. مجھے امید ہے کہ لاک ڈاؤن کے اس پیریڈ میں آپ حضرات جو ہے پوری جی جمعی کے ساتھ عبادتوں میں مشغول ہوں گے. یہ ایک فرصت کی بات ہے عزیز ساتھیوں، یہ بالکل بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. یہ زحمت میں ایک رحمت ہے کہ ہمارے پاس کافی وقت ہے، ہمارے پاس کافی فرصت ہے، اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ جو ہے کچھ وقت گزارنے کا موقع ہے، اللہ کی قربت کے حصول کا کچھ موقع ہے، اس کی ذکر اور فکر کا کچھ موقع ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اس اپرچونیٹی کو جو ہے ہم ضرور جو ہے اس کا استعمال کریں اور اصلاح نفس کی کوشش کریں، تزکیہ نفس کی کوشش کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہونے میں کامیابی حاصل کریں. اور رمضان کا مہینہ ویسے ہی رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا مہینہ ہے. یہ ایسا مہینہ ہے کہ جہاں نفل جو ہے وہ فرض کے برابر ہے، اور فرض جو ہے وہ 70 فرض کے برابر. لہٰذا اگر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسے مہینے میں اگر ہم تزکیہ نفس کی کوشش کریں گے، جبکہ شیطان کی طرف سے جو ہے بہکانے کے امکانات بھی بہت کم ہیں، جہاں شیطان پابند سلاسل کر دیا گیا ہے، تو ایسے وقت میں اگر ہم اس کا استعمال کریں اور اپنے دلوں کی تزکیہ کی کوشش کریں، تو کم سے کم جو شیطان کی طرف سے جو ہے رکاوٹیں ہوتی ہیں، ان رکاوٹوں سے ہم بچ جائیں گے. لہٰذا لاک ڈاؤن کے اس پیریڈ کو ہم ضرور تزکیہ نفس کے لیے استعمال کریں. تزکیہ نفس کے سلسلے میں ہم نے سلسلے وار آپ کو بتایا کہ دلوں سے سب سے پہلے بری صفات کو باہر نکالنا ہے، برے احوال کو دل سے دور کرنا ہے، اور پھر دلوں کو اچھی صفات سے آراستہ اور پیراستہ کرنا ہے. اسی پروسیس کا نام جو ہے تزکیہ ہے، جو مجاہد نفس کے بغیر ممکن نہیں ہے. مجاہد نفس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نفس کے خلاف جو ہے ہم کام کریں، ہم نفس کی خلاف ورزی کریں، ہم نفس کی اتباع کرنے سے انکار کریں، اور نفس کے بارے میں ہم یہ یقین رکھیں جیسا کہ ہمارے رب نے اور نفس کے خالق نے جو ہے نفس کی صفت بتائی ہے، ان النفس لأمارة بالسوء، کہ نفس جو ہے وہ برائیوں کو بہت حکم دینے والا ہے. لہٰذا ہم نفس کی باتوں پر کان نہ دھریں، نفس کی پکار کو نہ سنیں، نفس کی جو ہے دعوت پر لبیک نہ کہیں، اور اس کی خلاف ورزی کریں اور اس بات کو جانیں کہ یہ نفس جو گناہوں سے وابستہ ہے، اگر مجاہد نفس کے ذریعے ہم اسے گناہوں سے الگ کر دیں گے، بری صفات سے الگ کر دیں گے، تو تھوڑی سی زحمت ہوگی، تھوڑے سے مجاہد اور جہاد نفس کی ضرورت پڑے گی، مگر یہی نفس جب گناہوں سے دور ہو جائے گا اور نیکیوں کی لذت اسے مل جائے گی، نیکی کا عادی وہ ہو جائے گا، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ گناہوں کی طرف واپس نہیں جائے گا. رمضان کی ایک مہینے کی عبادت کا بھی یہی مقصد ہے، ایک مہینے کی عبادت کا بھی یہی مقصد ہے کہ روزے کا ایک براہ راست اثر ہمارے نفس پر یہ ہوتا ہے کہ نفس کی شہوانی قوتیں کمزور پڑتی ہیں، نفس کی شہوانی قوتیں جو ہے روزے کی حالت میں کمزور پڑتی ہیں. اگر پیٹ بھرا ہوتا ہے تو نفس کی شہوانیت جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہوتی ہے. لہذا روزہ جو ہے وہ تزکیہ نفس کے لیے بہت ہی خاص وقت ہے، کہ ایک ایسے وقت میں کہ جبکہ شیطان پابند سلاسل ہوتا ہے اور ہمارے نفس جو ہے اس کی قوتیں جو ہے وہ ہلکی ہو جاتی ہیں، مدھم پڑ جاتی ہیں، ایسے وقت میں ہم تزکیہ نفس کے لیے اگر ہم کوشش کریں گے، آسانی سے ہمیں اس میں کامیابی ہو جائے گی. ہم نے آپ کو بتایا کہ کون کون سی صفات ہیں جو دلوں کی آراستگی کے کام آتی ہیں، جنہیں ہم مقامات بھی کہتے ہیں، مقامات سلوک کہتے ہیں. ہم نے تقوی کے بارے میں بیان کیا، صحبت اولیاء اللہ کے بارے میں بیان کیا، ہم نے عفو درگزری کے بارے میں تفصیل سے بیان کیا کہ یہ مومن کی بڑی
जो है वो खास सिफत है कि वो हमेशा जो है फयाजी के साथ लोगों को माफ करता है, लोगों की खताओं से जो है सरफे नजर करता है, लोगों की गलतियों से चश्मपोशी करता है। अगली सिफत जो हम बयान कर रहे हैं रजा की, और रजा के बारे में हमने बहुत कुछ बताया। वरिजवान मिनल्लाह अकबर, अल्लाह ताला की रजा जो है वो सबसे बड़ी दौलत, सबसे बड़ा सरमाया और सबसे बड़ी मंजिल है। मैंने अर्ज किया कि जन्नती जन्नत में जाने के बाद अगर किसी चीज की तलब करेंगे तो वो सिर्फ रजा होगा, और मैंने इस सिलसिले में आपको कई हदीसें सुनाई। आज मैं चंद बातें बताना चाहता हूँ क्योंकि माशाल्लाह हम पढ़े लिखों की इस मजलिस में शरीक हैं। रजा को लेकर कुछ डाउट्स भी हैं, रजा को लेकर कुछ एतराजात भी हैं। सबसे पहला एतराज तो ये है कि रजा जो है वो उसका तस्वुर ही नहीं हो सकता। कोई आदमी तकलीफ से कैसे राजी हो जाए, कोई आदमी चोट से कैसे राजी हो जाएगा, कोई आदमी गम से कैसे राजी हो जाएगा। तो सब्र तो कर सकते हैं मगर किसी तकलीफ पर सब्र तो कर सकते हैं मगर उस सब तकलीफ से राजी नहीं हो सकते। लिहाजा रजा जो है वो होती ही नहीं है असलन, जो है रजा जो है ये इसका तस्वुर ही नहीं किया जा सकता। और रजा फिल वाकई जो है कोई चीज नहीं है, सब्र होता है। यानी अगर आपको तकलीफ होती है, अगर आपको कोई अलम होता है, अगर आपको कोई चोट लगती है, अगर आपके बारे में कोई ऐसा फैसला आता है जिसे आप पसंद नहीं करते हैं तो आप उससे राजी नहीं हो सकते हैं, अलबत्ता जो है उस पर सब्र कर सकते हैं, सब्र कर सकते हैं मगर राजी नहीं हो सकते। मगर दोस्तों ये तस्वुर गलत है। हमने रजा का ये माना कभी नहीं बताया कि रजा का मतलब ये है कि तकलीफ में तकलीफ का एहसास ना हो। तकलीफ का एहसास जो है वो रजा के मुनाफी नहीं है, तकलीफ का शऊर होना ये रजा के मुनाफी नहीं है। अगर गम व आलम हो तो इससे दिल में तकलीफ का एहसास होना ये रजा के मुनाफी नहीं है। रजा को अगर आप समझना चाहते तो एक अकलमंद मरीज होता है, एक अकलमंद मरीज होता है, डॉक्टर उससे कहता है कि आपको इंजेक्शन देना पड़ेगा तो वो बड़ी खुशी के साथ जो है वो अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा देता है। इसका ये मतलब नहीं होता है कि सुई या निडल चुभने का उसको एहसास नहीं होता, उसकी तकलीफ उसको नहीं होती है, उसे तकलीफ होती है मगर वो डॉक्टर का से लड़ने के बजाय, डॉक्टर की शिकायत करने के बजाय इंजेक्शन देने वाले, उस तकलीफ देने वाले डॉक्टर का शुक्रिया अदा करता है। ये रजा है कि तकलीफ का एहसास है मगर उस पर शिकवा नहीं है, उस पर शिकायत नहीं है बल्कि उस पर खुशी मसर्रत है। इसीलिए जो तारीफ हमने बताई थी कि रजा है कि सुरूरुल क़ल्ब बिमुर्रिल क़ज़ा, यानी क़ज़ा की कड़वाहट पर दिल का सुरूर होना ये रजा है। तो रजा का मफहूम ये नहीं है कि हमें तकलीफ का एहसास ना हो बल्कि रजा का मफहूम ये है कि हमें तकलीफ पर शिकायत ना हो, हमें तकलीफ पर कोई एतराज ना हो। इसलिए कि आप जानिए कि अगर अल्लाह ताला से मोहब्बत हमारे दिल में होगी तो उसकी तमाम जो है तकदीर पर जो है वो हमें रजा भी रखना होगा। इसलिए कि रजा बिल कजा बाबुल्लाहिल आजम, यानी अल्लाह तक पहुंचने का सबसे बड़ा दरवाजा जो है अल्लाह की कजा पर राजी रहना है, अल्लाह की तकदीर पर राजी रहना अल्लाह तक पहुंचने का सबसे बड़ा दरवाजा है। लिहाजा रजा के मफहूम ये है कि तकलीफ का एहसास हो मगर उस पर शिकवा ना हो, उस पर एतराज ना हो, उस पर ऑब्जेक्शन ना हो, उस पर किसी से शिकायत ना हो। जैसे हमारे हमारा हाल है कि थोड़ी सी तकलीफ पहुंचती है हम महल्ले भर में चर्चा करते हैं कि साहब मुसीबतों ने तो हमारा घर देख लिया है, अल्लाह तबारक व तआला हम पर रहम नहीं करता, सारी मुसीबतें हमारे ऊपर नाजिल करता है, ये रजा के खिलाफ, शिकवा शिकायत रजा के खिलाफ है, बेसब्री जो है वो रजा के खिलाफ है, शिवन व नौहा जो है ये रजा के खिलाफ है। रजा के खिलाफ ये बात नहीं है कि आपको तकलीफ ना हो, तकलीफ हो, तकलीफ का एहसास हो मगर उस पर शिको शिकायत ना हो। तो ये तो पहले इतराज का जवाब है। दूसरा इतराज ये है कि रजा के सबब लोग गुनाहगारों के आमाल को कबूल कर लेते हैं। समझते हैं भाई, राजी रहना चाहिए, अल्लाह जिसको जिस तरह रखे, अल्लाह जिसको जिस हाल में रखे उससे राजी रहिए। तो ये मफहूम भी बिल्कुल गलत है, ये कंसेप्ट भी बिल्कुल सही नहीं है। हमें अल्लाह ने अम्र बिल मारूफ व नहि अनिल मुनकर का हुक्म दिया है, अच्छाइयों को की तरफ बुलाने और बुराई से रोकने का हुक्म दिया है। तो रजा का ये मतलब नहीं है कि आप बुराई को देख के खामोश हो जाइए, आप गलती को देखकर जो है चुप रहिए, ये रजा का मफहूम नहीं है। रजा का मफहूम ये है कि आप लोगों की हिदायत के लिए कोशिश कीजिए, लोगों की रहनुमाई के लिए कोशिश कीजिए। हाँ, लोगों से लड़ना झगड़ना, उनसे जो है मुनाकशा करना, उनसे फजूल जो है बकवास करना, बहस मुबाहसे करना, ये मोमिन की शान नहीं है। मगर मोमिन जो है बुरों की बुराई को कबूल करने को तैयार नहीं है,
गलतकारों की गलतियों को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। ये रजा का मफहूम बिल्कुल गलत है। और अगर तसव्वुफ के नाम पर कोई रजा का ये मफहूम देता है तो वो दरअसल तसव्वुफ को नहीं समझता है, वो अदियाए तसव्वुफ है, वो तसव्वुफ के दावेदार हो सकते हैं मगर वो अहले तसव्वुफ नहीं हो सकते हैं। क्योंकि अहले तसव्वुफ के बारे में हम पहले बता चुके हैं कि इमाम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया है कि इल्म मुनाहाजा मुश्तबिक बिल किताब व सुन्ना, हमारा ये इल्म तसव्वुफ जो है वो किताब व सुन्नत के साथ उसी तरह गुंधा हुआ है जैसे आटा और पानी में गुंधता है कि आप आटे और पानी को फिर अलग नहीं कर सकते, इसी तरह इल्म तसव्वुफ को भी आप किताब व सुन्नत से जो है वो अलग नहीं कर सकते। लिहाजा ये एतराज भी दुरुस्त नहीं है। और तीसरा है कि रजा का जो है एक ये निगेटिव इम्पैक्ट होता है कि इंसान अगर राजी रहता है हर हाल से तो अच्छी हालत के लिए दुआ नहीं करता और अच्छी हालत के लिए कोशिश नहीं करता। अगर बीमार है तो बीमारी से मतलब, अगर रजा का मतलब ये हुआ कि इलाज ना कराए, बीमारी से रजा का मतलब ये है कि बीमारी से छुटकारे की दुआ ना करे, ये भी एक गलत तसव्वुफ है। जिस रब ने हमें अपनी कजा से राजी रहने का हुक्म दिया है उसी रब ने हमें अख्ज़ बिल असबाब का भी हुक्म दिया, उसी रब ने हमें असबाब को इख्तियार करने का भी हुक्म दिया है, उसी रब ने हमें हुक्म दिया है कि उदऊ नियास्तजीब लकुम, मुझसे दुआ मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। तो गोया रजा, दुआ और असबाब का इख्तियार करना, ये सब तीनों एक साथ इकट्ठा हो सकते हैं। लिहाजा ये तसव्वुर गलत है कि रजा के सबब हम दुआ नहीं मांगते, बल्कि दुआ तो मुखुल इबादा है, इबादत का मकसद है, इबादत की रूह है दुआ। इसलिए कि जब हम दुआ मांगते हैं तो जाहिर सी बात है जब हम मांगते हैं तो हमारा ये ईमान होता है कि वो देने वाला है, वो कादिर मुतलक है, सब कुछ उसके दस्ते कुदरत में है, तभी तो हम उससे मांगते हैं। लिहाजा रजा जो है न वो दुआ के खिलाफ है न वो अख्ज़ बिल असबाब के खिलाफ है और वसाइल और जराए इस्तेमाल करने के खिलाफ है। मिसाल के तौर पर हम अगर बीमार हो तो शिकवा ना करें अल्लाह ताला से, अलबत्ता उसे दुआ जरूर करें, तो शिकवा ना करना ये रजा है और ये दुआ करना ये भी अल्लाह का हुक्म है, और दवा इलाज करना अख्ज़ बिल असबाब करना ये भी जो है अल्लाह ताला का हुक्म है। तो गोया रजा, दुआ और दवा, इन तीनों में आपस में कोई मुनाफात नहीं है। बंदा राजी रहकर भी दुआ कर सकता है, राजी रहकर भी दवा कर सकता है, लिहाजा दवा, दुआ और रजा में कोई मुनाफात नहीं है, कोई कंट्राडिक्शन नहीं है। लिहाजा रजा के सिलसिले में होने वाली ये तीनों जो है एतराज जो है वो बेबुनियाद है। आप देखें कि बात लोग समझते हैं कि सब नहीं, अख्ज़ बिल असबाब करना ये रजा इलाही के खिलाफ है, यानी दवा करना ये रजा के मुनाफी, हरगिज़ ऐसा नहीं है। अरे ये भी कजा है कि हम दवा करेंगे, ये भी अल्लाह की तकदीर है कि हमें बीमारी आएगी, और ये भी अल्लाह की तकदीर है कि हम उस बीमारी के लिए दुआ करेंगे, और ये भी तकदीर का पार्ट है कि उस बीमारी से बचने के लिए हम दवा भी करेंगे। हमें क्या पता कि हमारी तकदीर में क्या लिखा है, हमें तो ये अमल करो, काम करो, कोशिश करो। फसायरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मोमिनून, अल्लाह और रसूल और मोमिनीन तुम्हारे अमल को देखेंगे। हमसे अमल करने का हुक्म दिया गया है। हाँ, हम बीमार रहे तो शिकायत नहीं करेंगे, शिकवा नहीं करेंगे, हम कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, सेहत की हालत में भी अल्लाह की तारीफ, मर्ज की हालत में भी अल्लाह की तारीफ। उसके बाद हम उसी अल्लाह से हम दुआ भी करेंगे और उसी अल्लाह के हुक्म से हम उस मर्ज के लिए इलाज भी करने की कोशिश करेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मशहूर वाकया है कि जब बैतुल मुकद्दस फतेह हुआ तो अमीन उम्मत हजरत अबू उबैदा जर्रा रदी अल्लाह ताला अन्हु की ख्वाहिश हुई कि खलीफतुल मुस्लिमीन आए और वो अपने हाथ से जो है मुसलमानों के लिए बैतुल मुकद्दस का मस्जिद अक्सा का दरवाजा खोलें। जाहिर सी बात है मस्जिद अक्सा की इस्लाम में बड़ी अहमियत हम हासिल है कि वो मसरा रसूलुल्लाह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसरा और मेराज की जगह है, जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे अंबिया की इमामत फरमाई है। हमारे लिए भी हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम और उनकी औलाद अमजाद और उनके नस्ल में आने वाले अंबिया और रसूल जो है वो सब हमारे मुक्तदा हैं। लिहाजा इस्लामी नुक्ते नजर से बैतुल मुकद्दस की बड़ी अहमियत है। तो हजरत अबू उबैदा ने तय किया कि खलीफतुल मुस्लिमीन खुद आए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला मदीने से निकलकर जो है वो शाम पहुंचे, मगर जब वहां पहुंचे तो पता चला कि वहां ताउन फैला हुआ, फिलिस्तीन में ताउन फैला हुआ। हजरत उमर ने आपस में साहबा से बातचीत की और साहबा के राय मशवरे से आपने ये फैसला किया कि वो बैतुल मुकद्दस में नहीं दाखिल।
जहां ताउन फैला है वहां नहीं दाखिल होंगे। हम भी वो हदीसें सुन चुके हैं, पहले इस सीरीज का जो पहला दिन था वो कोविड 19 के बारे में हमने गुफ्तगू की थी, उसमें हमने बताया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताउन के बारे में, प्लेग के बारे में बताया कि अगर जिस बस्ती में आप हैं वहां ताउन फैल जाए उस बस्ती से बाहर मत जाइए, और अगर बाहर हूं उस बस्ती से उस बस्ती के अंदर ना आइए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तय किया कि वो बैतुल मुकद्दस में नहीं दाखिल होंगे, तो हजरत अबू उबैदा आए और कहने लगे अमीरुल मोमिनीन फिरार मिन कदरिल्लाह, क्या आप अल्लाह की तकदीर से भाग रहे हैं? अगर अल्लाह की तकदीर जो है मैं यही लिखा होगा कि आपको प्लेग में मौत आए तो कोई बात नहीं है, आप तकदीर से कैसे भाग सकते हैं, आप कजा से कैसे भाग सकते हैं? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये वही बिल्कुल एतराज है कि रजा जो है तकदीर से राजी होना वो या अमल करने की खिलाफ है, दुआ और दवा करने की मुखालफत है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ए अबू उबैदा, काश की ये बात कोई और कहता, यानी आप इतने बड़े सहाबी, इतने जो है सीनियर जो है वो सहाबी, इतने बड़े जनरल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीबी, आपको अमीन उम्मत का खिताब है और आप ऐसी बात कर रहे हैं? हम अल्लाह की तकदीर से अल्लाह की तकदीर की तरफ जा रहे हैं, नफिरो मिन कदरिल्लाह इला कदरिल्लाह, अल्लाह की एक तकदीर से उसकी दूसरी तकदीर की तरफ जा रहे हैं, उसी की तकदीर है कि हम से ये प्लेग है और उसी की तकदीर से हम जो है दूसरी तरफ जा रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने लिख दिया है कि हम बैतुल मुकद्दस में नहीं दाखिल होंगे बल्कि हम दूर वापस चले जाएंगे और प्लेग में हमें मौत नहीं आएगी और ये बीमारी हमें लायक नहीं। तो इसको आप समझिए, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने साफ कर दिया कि कोशिश करना, दवा इलाज करना, ट्रीटमेंट करना, असबाब को अख्तियार करना, मींस के मुताबिक काम करना, ये जो है रजा के खिलाफ नहीं, और रजा के खिलाफ ये है कि हम ये जाने कि जो मुसीबत हमारे पास आई है हम उसके लिए दुआ करें, उसकी दवा करें, उस पर शिको शिकायत न करें, बल्कि हम ये देखें कि हो सकता है कि हमको, बल्कि आप देखें कि हदीस शरीफ में आया है कि मोमिन को कोई मुसीबत नहीं आती है, वो हत्ता कि उसके पैर में एक कांटा भी छुटता है तो वो उसके लिए उसके गुनाहों से कफारा होता है, वो गुनाहों का उसके लिए कफारा होता है। तो गोया अगर बीमारी हमारे पास आती है तो हमें थोड़ी सी तकलीफ होती है, थोड़ी परेशानी होती है, मगर इस बात की खुशी भी होनी चाहिए कि ये बीमारी हमारे कुछ गुनाहों को मिटाएगी, हमारे कुछ गुनाहों को खत्म करेगी, हमारे गुनाहों को हल्का करेगी, इस बात का भी जो है हमें ख्याल रहना चाहिए बल्कि इससे खुश होना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब ताइफ में लहूलुहान वहां से वापस लौटे तो आपने बात कही थी इल्लम तकुन साखितन अलैया फला उमा, ये जो खून है ये पूरे बदन में जो जख्म है, ए अल्लाह अगर तुम उससे नाराज नहीं है तो मुझे इन जख्मों की कोई परवाह नहीं, मुझे इन जख्मों की कोई परवाह नहीं है। असली ईमान ये है कि हमें कोई बीमारी हो, कोई परेशानी हो, कोई तकलीफ हो तो उसमें मुब्तला होने के बजाय हम अपने रब की तरफ रुजू करें और अपने रब से कहें कि ए रब इल्लम तकुन साखितन अलैया फला उबाली, ए रब अगर तू मुझसे नाराज नहीं है तो मुझे इस गम की, इस तकलीफ की, इस बीमारी की कोई परवाह नहीं। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो है पैगाम दिया हजरत उरवा इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु, आप जानते हैं कि कित बड़े मर्तबा सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु के भाई, और एक दिन मैदान जिहाद में उनका एक हाथ कट गया और उनके सात बच्चों में से एक बच्चे की शहादत हो गई। लोग हजरत उरवा इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास ताजियत के लिए आए, उनका हाथ भी कट गया, बेटी की जो है वो शहादत भी हो गई। वो आए और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर को ताजियत दिया कि आप बड़ी मुसीबत में, बड़ी तकलीफ में, बड़ी जहमत में आप हैं, एक ही दिन में आपको दो गम पेश आ गए, बेटी जवान बेटे की जो है शहादत और आपका एक बाजू भी कट गया। तो हजरत उरवा इब्ने जुबैर ने कहा ए ताजियत करने वालों, अल्लाह का शुक्र अदा करो, मैं भी अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, वो अल्लाह की हम्द बयान करता हूँ जिस अल्लाह ने मुझे चार आजा दिए, दो हाथ और दो पैर दिए और सिर्फ एक वापस दिया और तीन मेरे पास रहनी थी। तो ये शिकवे की बात नहीं है बल्कि ये तो हम्द की बात है कि वो चारों उसी के दिए हुए हैं, दोनों हाथ उसी के दिए हुए हैं, दोनों पैर उसी के दिए हुए हैं, उसने अपनी ही दी हुई चीजों में से चारों वापिस नहीं ली, एक वापिस लिया और तीन मेरे पास रहने दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिका, इस पर अल्लाह ताला की हम्द बयान करता हूँ। और मुझे अल्लाह ने सात बेटे दिए, सात में से एक ले लिया और छह मेरे पास रहने दिए, अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिका, इस पर भी मैं अल्लाह की हम्द बयान करता
दरअसल ये मकाम रजा है, ये मकाम रजा है। और मैंने आपको पहले ही बताया कि ये मकाम जो है जब ही मिलता है कि जब हम अल्लाह से राजी हो जाएं। मैंने आपको बताया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास कैसे वही इलाही आई कि मेरे बंदे पूछ रहे हैं कि अल्लाह राजी कैसे होता है, तो मेरे बंदों को बता दीजिए ये हमसे राजी हो जाएं, हम इनसे राजी हो। और अल्लाह से रजा जो है, आप समझते हैं, अल्लाह से रजा जो है हमें शिकवा शिकायत से रोकती है। अल्लाह से रजा जो है हमें जो है दुआ और तदबीर से नहीं रोकती, बल्कि शिकवा शिकायत से रोकती है। और अल्लाह तबारक तआला की रजा में से ये है कि हम इस दुनिया में जो है गर्क ना होने पाए, इस दुनिया में अपनी मौत को और आखिरत को हम फरामोश ना करें। अल्लाह की रजा का हिस्सा है कि हम आखिरत को तरजीह दें, आखिरत को तरजीह दें। हम दुनिया के लिए करें मगर आखिरत पर दुनिया को तरजीह ना दें, बल्कि आखिरत को दुनिया पर तरजीह दें, यानी आखिरत को प्रेफरेंस दें। अगर हम दुनिया को प्रेफरेंस देते हैं तो ये रजा के खिलाफ है। अगर हम आखिरत को प्रेफरेंस देते हैं और दुनिया के लिए भी कोशिश करते हैं तो ये रजामंदी के खिलाफ नहीं है। हम अल्लाह ताला से मिलने की ख्वाहिश रखें, हम अल्लाह तबारक व ताला से मिलने की ख्वाहिश रखें और अल्लाह ताला से मिलने की तैयारी करें, ये रजा का तकाजा है, ये रजा का रिक्वायरमेंट है। हदीस शरीफ में है कि मन अहब्ब लिका अल्लाह है अहब्ब अल्लाह लिकाहु। दोस्तों तवज्जो से सुनिएगा, वक्त मेरे पास बहुत ही कम है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मन अहब्ब लिका अल्लाह अहब्ब अल्लाह लिकाहु, जो अल्लाह से मिलने के लिए राजी है अल्लाह उससे मिलने के लिए राजी, जो अल्लाह से मिलने के लिए तैयार है अल्लाह उससे मिलने के लिए तैयार है, जो अल्लाह की से मिलने के लिए ख्वाहिश रखता है और अल्लाह से मिलना चाहता है अल्लाह उससे मिलना चाहता है। वमन करिहा लिका अल्लाह करिहा अल्लाह लिकाहु, और जो अल्लाह से मिलने को पसंद नहीं करता अल्लाह भी उससे मिलने को पसंद नहीं करता। दोस्तों हमें से हर एक अल्लाह से मिलने को पसंद करता है, हर एक अल्लाह से मिलना चाहता है, हर एक अल्लाह तबारक व तआला की दीदार करना चाहता है, अल्लाह तबारक व तआला की दीदार से जो है लज्जत अंदोज होना चाहता है। हर मोमिन ये ख्याल करता है कि जब हुस्ने यूसुफ का ये आलम है, हुस्ने यूसुफ का ये आलम है कि जनाने मिस्र जो है उनके हुस्न में महव होकर अपनी उंगलियां काट दी, यूसुफ के खालिक का हुस्न क्या होगा, यूसुफ को बनाने वाले का हुस्न क्या होगा, यूसुफ के इस हुस्न के मुआती का अता करने वाले का हुस्न क्या होगा। तो जाहिर सी बात है उस हुस्न की दीदार की हर एक को ख्वाहिश है, हर एक को ख्वाहिश होनी चाहिए। और ये ईमान और रजा का हिस्सा है कि हम अल्लाह तबारक व तआला से मिलने की ख्वाहिश करें। और हजरत गिरामी लोग जो है अल्लाह तबारक व तआला से मिलने, यानी ये रजा का आला तरीन दर्जा है, मिलने को लेकर तीन तरह से हैं। एक तो वो हैं जो अल्लाह से मिलना नहीं चाहते, वो मरने से कराहत करते हैं, मरने से नफरत करते हैं, मरने से जो है नफरत करते हैं, और अल्लाह से, और जो मरने से नफरत करता है गोया वो अल्लाह से मिलना भी नहीं चाहते। तो जाहिर सी बात है ये उसी हुक्म में है कि मन करेहा लिखा अल्लाह करेहा अल्लाह लिखाहु, जो अल्लाह से मिलना ना पसंद करता है अल्लाह उससे भी मिलना ना पसंद करता है। ऐसे लोगों को अल्लाह का दीदार नहीं हासिल, जो मरने को ना पसंद करते हैं, जो मौत से कराहत करते हैं, अल्लाह से मिलना नहीं चाहते, अल्लाह उनसे नहीं मिलना चाहता, और कभी भी ये लोग अल्लाह के दीदार से बहरावर नहीं होंगे, अल्लाह के दीदार से फैजियाब नहीं होंगे। और दूसरे वो हैं जो अल्लाह से मिलना चाहते हैं और अल्लाह से मिलने के सारे वसाइल से मिलना चाहते हैं, इसलिए कि मौत अल्लाह से मिलने का एक वसीला है, मौत अल्लाह से मिलने का एक वसीला है, लिहाजा महबूब से मिलने का वसीला भी महबूब होता है, महबूब तक पहुंचाने वाला वसीला भी महबूब होता है, महबूब से मिलाने का रास्ता जो है वो रास्ता भी महबूब होता है। तो जो अल्लाह से मिलना पसंद करता है वो मौत को नापसंद नहीं कर सकता, नापसंद नहीं कर सकता है, बल्कि मौत जिसरुन युसलुल हबीब इलाल हबीब, मौत एक ऐसा पुल है जो हमें अपने चाहने वाले तक पहुंचा देता है, हबीब को हबीब तक, दोस्त को दोस्त तक पहुंचा देने वाली पुल का नाम है मौत। आप देखें अल्लाह के रसूल ने फरमाया दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया जो है ये मोमिन के लिए कैद खाना है, मोमिन के लिए जेल है। और आप जानते हैं कि कैदी के बारे में जानते हैं, कौन ऐसा कैदी होगा जो रिहाई पाकर जेल खाने के दरवाजे से बाहर नहीं आना चाहता, जेल खाने के दरवाजे से गुजरना नहीं चाहता। हर कैदी जेल खाने के दरवाजे को पसंद करता है, वो जानता है कि इसी जेल खाने के दरवाजे से गुजर कर हमें आजादी मिलेगी। ऐसे ही मोमिन जो है जो इस दुनिया में कैदी है वो जानता है कि अल्लाह तबारक व तआला तक वसूल और पहुंचने और उसका दीदार करने में
के लिए जो दरवाजा है उसी दरवाजे का नाम मौत है। दुनिया जेलखाना है तो मौत उसका दरवाजा है, और कोई भी ऐसा नहीं है जो आजादी चाहने वाला हो उस दरवाजे से गुजरने को ना पसंद। लिहाजा मोमिन दूसरा वो मोमिन होता है जो अल्लाह ताला से मिलने को पसंद करता है और मौत को हर वक्त लब्बाई कहने को तैयार होता है। और तीसरा क्लास उन लोगों का है कि जो मौत से नफरत तो नहीं करते बल्कि अपने हबीब से मुलाकात की तैयारी के लिए फुर्सत चाहते हैं। ये हम लोगों का दर्जा होना चाहिए कि जाहिर सी बात है हम उस मकाम पे नहीं है कि हम मौत से मोहब्बत करें और जल्द से जल्द मौत के उस दरवाजे से गुजर कर अल्लाह तक पहुंचने की कोशिश करें। लेकिन वो लोग जो मौत से कराहत नहीं करते, जो अल्लाह से मिलना चाहते हैं, मौत से कराहत भी नहीं करते मगर अल्लाह तबारक व तआला से मिलने की तैयारी के लिए, इबादतों के लिए, रियाजतों के लिए, मुजाहिदे नफ्स के लिए, तस्लिए नफ्स के लिए फुर्सत चाहते हैं, वो भी इन्हीं दूसरे नंबर वाले के साथ रहेंगे। यानी जो लोग अल्लाह से मिलने को पसंद करते हैं और अल्लाह उनसे मिलने को पसंद करता है। साथियों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मौत के लिए ऐसा तैयार रहते थे कि इस्तिंजा करने के बाद वही करीब की मिट्टी से आप तयम्मुम फरमा लिया करते। लोग कहते थे कि या रसूल अल्लाह पानी बिल्कुल करीब है, आप इतनी जल्दी क्यों तयम्मुम कर लेते हैं? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, मैं मौत के इस्तकबाल के लिए हर वक्त तैयार हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि मुझे मौत आए ऐसी हालत में कि मैं बेवजू रहूँ, लिहाजा मैं एक मिनट की भी ताखिर नहीं करता हूँ, एक सेकंड के लिए मैं बेवजू नहीं रहना चाहता हूँ। न जाने कब मौत आ जाए और बारगाह इलाही तक मुझे पहुंचना पड़े। तो हजरत गिरामी इसको समझिए ये मौजू को कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक लम्हे की ताखीर नहीं करते थे मौत के इस्तकबाल के लिए, मौत से मुलाकात के लिए। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी उम्मतियों को हुक्म दिया कि अक्सरु मिन जिक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात, कि लज्जतों को तोड़ने वाली की बहुत याद किया करो, लज्जतों को तोड़ने वाली चीज की याद किया करो। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, व मा हाज़िमुल लज़्ज़ात, और ये लज्जतों को तोड़ने वाली चीज क्या है? आपने फरमाया मौत। तो मौत को कसरत से याद करना अजीज साथियों ये रज़ा इलाही को मजबूत करता है, ये रज़ा इलाही को पुख्ता करता है। हमें भी चाहिए कि हम हमेशा अपनी मौत को याद करें और अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात को पसंद करें, और ये दोनों चीजें रज़ा इलाही की सिफत को जो है हमारे मजबूत करती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यदिना व मौलाना व हबीबिना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم بارك وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. تبارك ربنا وتعالي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.